नमस्कार, सिटी एट 9 देख रहे हैं आप। मैं हूं आशीष त्रिपाठी आपके साथ। शुरुआत इस वक्त की एक बड़ी खबर से। छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत के मामले में सीएम डॉक्टर मोहन यादव के दिशा निर्देश के बाद अब एक्शन और तेज हो गया है। इस पूरे मामले की जांच के लिए एसआईटी का गठन कर दिया गया है और जांच के लिए ये टीम तमिलनाडु जाएगी। और उधर पूरे मामले को लेकर आरोपी डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी भी हो गई है। प्रवीण सोनी ने कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप प्रिस्क्राइब की थी लोगों के लिए, बच्चों के लिए लिखी थी उस मामले में। और उधर जबलपुर में कटारिया फार्मास्यूटिकल्स का गोदाम भी सील कर दिया गया। कटारिया फार्मास्यूटिकल्स ने छिंदवाड़ा में सिरप सप्लाई किया था। तो वहीं सीएम डॉक्टर मोहन यादव आज छिंदवाड़ा के परासिया भी जाएंगे। जबलपुर का अपना दौरा उन्होंने कैंसिल कर दिया है। सीएम डॉक्टर मोहन यादव छिंदवाड़ा के परासिया जाएंगे और यहां गांव का दौरा करेंगे। कफ सिरप से प्रभावित परिवारों के लोगों से मुलाकात करेंगे। सीएम का जबलपुर का कार्यक्रम निरस्त हो चुका है और अब सीएम डॉक्टर मोहन यादव छिंदवाड़ा भी जाने वाले हैं। साथ ही एक और बड़ी और अहम जानकारी आप तक पहुंचाएं तो सीएम डॉक्टर मोहन यादव परासिया में गांव का दौरा करेंगे, उन लोगों से मुलाकात करेंगे जिनके परिवार में इस तरह का इस वक्त एक मातम है जो इस कफ सिरप को लेने की वजह से उपजा है। फिलहाल जो स्थिति है वो ये कि जिन बच्चों का इलाज चल रहा है उनके इलाज में किसी तरह की कोताही न बरती जाए, इसके लिए खुद मुख्यमंत्री भी निगरानी कर रहे हैं इस पूरे मामले की। एमपी से केरल तक कोल्ड ड्रिंक सिरप पर बैन। सीएम का निर्देश, एक्शन की तैयारी। आरोपी की हुई गिरफ्तारी। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत के बाद प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई करते हुए कफ सिरप लिखने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी को देर रात गिरफ्तार किया है। इससे पहले शनिवार को ही परासिया थाने में डॉक्टर प्रवीण सोनी और कोल्ड ड्रिंक सिरप बनाने वाली कंपनी श्री सन फार्मास्यूटिकल के संचालकों के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज की गई। कुल मिलाकर सरकार उन सभी लोगों के खिलाफ एक्शन मोड में है जिन्होंने बच्चों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ किया है। कारण से अभी तो हमने जो जानकारी ली उसमें 14 बच्चों की मृत्यु का हमारे पास लिस्ट आया है। शासन की तरफ से माननीय मुख्यमंत्री के द्वारा 4-4 जो बच्चों जिनकी मृत्यु हुई है उनके परिजनों के लिए 4-4 लाख रुपए की अभी मदद की घोषणा की गई है। कि जो बच्चे अभी एडमिट हैं, कितनी तादाद है? 5 बच्चे अभी एडमिट हैं, तो उनका जो भी इलाज में खर्चा होगा वो शासन के द्वारा वहन किया जाएगा। हमारे जिले में ये जो मृत्यु इतने बच्चों की हुई है तो इसलिए हम इसमें एफआईआर के लिए भी कार्रवाई कर रहे हैं। तो जो जिला एसपी हैं उनसे भी मेरी बात हुई है, तो इसमें वो आगे कार्रवाई करवा रहे हैं। एसआईटी का भी गठन कर रहे हैं। एसडीओपी जो परासिया है उनके नेतृत्व में एक एसआईटी का गठन किया जाएगा और शीघ्र ही जो है वो तमिलनाडु अगर उन्हें जाना के तमिलनाडु ही भी वो टीम हम रवाना करेंगे और जाकर के कार्रवाई करेंगे। और इसी सिलसिले में कल एक मुकदमा कायम किया गया है परासिया थाने में और मुकदमा जो है 105 BNS 276 BNS और 27A ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट, इसके तहत जो है इसमें मुकदमा पंजीबद्ध किया गया है। और अभी हाल फिलहाल इसमें चूँकि जो मैन्युफैक्चरर है वो तमिलनाडु की कंपनी है, श्री सन फार्मास्यूटिकल कांचीपुरम की कंपनी है, उसके खिलाफ भी मुकदमा रजिस्टर किया गया है। और जिसमें जो डॉक्टर जिसने कि प्रिस्क्राइब की थी मेडिसिन, डॉक्टर प्रवीण सोनी, उनके खिलाफ जो है अभी मुकदमा कायम किया गया। और फर्दर हम इसमें जो फैक्ट्स आते जाएंगे, जो तथ्य उसमें आते जाएंगे, उसके हिसाब से जो आगे हम फर्दर हम कार्रवाई करते जाएंगे। एक तरफ ये पूरा मामला है तो वहीं दूसरी ओर प्रदेश के डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला ने इस पूरे मुद्दे पर सियासत करने वालों को भी कड़ी फटकार लगाई है। ये केवल दुर्घटना नहीं कह सकते, सीधी जो जान गई हत्या का मामला है। और 6 बच्चों की जब जान गई तब सरकार ने संज्ञान नहीं लिया इसका। और स्वास्थ्य मंत्री जी ने भी उस समय अगर उसका वो ले लेते
संज्ञान में और उसी समय कार्रवाई हो जाती और सिरप देना बच्चों को हो जाता, तो ये 6 बच्चे जो 6 और की जान चली गई बच सकते थे। और जैसे ही रिपोर्ट आई है पूरे मध्य प्रदेश में उसको बैन किया और इस घटना के बाद से कोई भी सिरप कहीं भी न बिके इसका प्रयास भी किया और तत्काल उस फैक्ट्री के खिलाफ FIR, जिस डॉक्टर ने उसको रिकमेंड किया उसको सस्पेंशन का कार्रवाई। सरकार बहुत संवेदनशील है इस मामले में। खुद ही इतनी मासूम बच्चों की जो मृत्यु हुई है इसमें किसी को बचाने का या बचने का सवाल ही खड़ा नहीं होता है। ये परिस्थितियाँ क्यों निर्मित हुई है उसकी जड़ में जाकर और जो कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी। मध्य प्रदेश की मोहन सरकार एक्शन मोड में है। एक तरफ जहां SIT का गठन किया गया है तो वहीं दूसरी ओर गिरफ्तारी का दौर भी जारी है। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 18। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी राजेश करमेले इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। राजेश, मामला काफी दुखद है, चिंताजनक है और एक बड़ी चुनौती भी रहेगी ये प्रशासन के लिए, और खुद मुख्यमंत्री इस पर निर्देश दे रहे हैं, निगरानी बनाए हुए, और आज वे छिंदवाड़ा के दौरे पर भी आने वाले हैं। क्या है डिटेल्स? बिल्कुल, देखिए मुख्यमंत्री छिंदवाड़ा के दौरे पर रहेंगे। आज जो है वो स्टेट हैंगर से रवाना होकर के छिंदवाड़ा पहुंचेंगे। तकरीबन दोपहर 1:30 बजे का समय होगा। इसके बाद वो यहां से परासिया जाएंगे। परासिया में जो पीड़ित परिवार है जिनके बच्चों की मौत इस सिरप से हुई है उन्हें बुलाया गया है, उनसे वो मुलाकात करेंगे। मुलाकात करने के बाद उनसे बातचीत करके उनके निवास स्थान भी जाएंगे। तकरीबन आधा घंटे का समय वो यहाँ व्यतीत करेंगे। उसके बाद वापस से छिंदवाड़ा आकर रवाना हो जाएंगे। इस मामले को लेकर के राजनीति तेज हो गई है। देखिए जो प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष है वो भी यहाँ आ रहे हैं, जीतू पटवारी। इसके अलावा कांग्रेस एक धरना प्रदर्शन अलग कर रही है। बीजेपी के सांसद विवेक बंटी साहू अलग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। तो इस पूरे मामले को लेकर के छिंदवाड़ा जिले में राजनीति ने तूल पकड़ लिया है, क्योंकि प्रदेश से लेकर देश से लेकर तमाम जिलों में ये सिरप को बैन किया गया है। और इस तरीके की जो घटना हुई है बेहद दुखद है। परिवार आहत है, जिन परिवारों ने बच्चे खोए वो आहत है। अभी नागपुर में जो है तकरीबन 6 से 8 बच्चों का उपचार चल रहा है। नागपुर से पीड़ित परिजनों से हमारी जब बातचीत हुई तो उनका कहना था कि उन्हें पैसों की दरकार कम है, बेहतर उपचार की आवश्यकता ज्यादा है। वो जहां मेडिकल कॉलेज में भर्ती है उनका बच्चा, उनका कहना है कि बेहतर उपचार उपलब्ध करा दे। आर्थिक रूप से जो परिवार सक्षम है वो कर पाएंगे, लेकिन उपचार को लेकर के उन्होंने सरकार से गुहार लगाई है। जी निश्चित रूप से बहुत शुक्रिया आपका इस पूरे मामले पर जानकारी देने के लिए। आप नजर बनाए रखिएगा राजेश। मुख्यमंत्री जब पहुंचेंगे इस पर और डिटेल्स लेने के लिए लौटेंगे आपके पास। बढ़ते हैं आगे। सजी 9 में भोपाल से बड़ी खबर। गुवाहाटी तक फ्लाइट की सीधी शुरुआत होने वाली है। फ्लाइट सीधा गुवाहाटी तक उड़ान भर सकेंगे। सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने इस पर पोस्ट करके जानकारी दी है। आपको बता दें कि ये सीधी फ्लाइट सेवा शुरू होने के लिए जो औपचारिकताएं उन्हें पूरा करने के बाद इसे शुरू किया जाएगा और दोनों राज्यों के बीच सार्थक चर्चा हुई है। सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने खुद इस बारे में जानकारी दी। आपको बता दें कि दोनों ही प्रदेश के मुख्यमंत्री मिले थे और हिमंता बिस्वा शर्मा से हुई मुलाकात के बाद ये निर्णय हुआ और ऐसे में भोपाल से गुवाहाटी के लिए भी सीधी उड़ान सेवा शुरू होने है। सतना में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक मोहन